अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मसूद अहमद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं lovebirds। जैसा कि हर जगह अफरा तफरी और खौफ का माहौल है, इसलिए आज हमने ये सोचा कि आपको कुदरत के हसीन और कलरफुल बर्ड्स दिखाते हैं ताकि आप लोगों का थोड़ा सा माइंड फ्रेश हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये बजीगर हैं जो मुख्तलिफ कलर और मुख्तलिफ म्यूटेशन में पाए जाते हैं, जिसमें हेलो, होगोरोमो, टीसीडी और बहुत सी मुख्तलिफ किस्में हैं। में कई कलर होते हैं। ये फिशर है, ऊपर आ जाए। ये क्रीम कॉकटेल है, इन्होंने ब्रीड की हुई है। बॉक्स में आपको पिक नज़र आ रहा होगा। यहाँ चलते हैं, ये भी फिशर का पेड़ है, इन्होंने ब्रीड की है, जिसमें अल्बाइनो, रेड आई और वॉलेट का स्टिक है। तो नीचे आ जाए, ये है लोटिनो, इसमें भी ब्रीड की हुई है और बॉक्स के अंदर चला गया है। ये अल्बाइनो है। तो आगे आ जाए तो ये डिफरेंट कलर के स्टिक्स हैं, जिसमें अल्बाइनो है, फिशर है और वॉलेट का पीस है। से ऊपर आ जाए, ये कॉकटेल है, क्रीम कॉकटेल, क्रीम वी पाइट कॉकटेल। यहाँ आ जाए, ये भी चिक्स हैं, क्रीम कॉकटेल और वी पाइट, क्रीम वी पाइट कॉकटेल। यहाँ नीचे भी फिक्स हैं, इनो है, क्रीम है, वी पाइट है। तो यहाँ आ जाए, ये पार ब्लू के फिक्स हैं, पार ब्लू जैसा कि मोटेशन में आते हैं। फिर ऊपर चलें तो वॉलेट और अल्बाइनो का पेयर है। यहाँ आ जाए, ये ग्रीन रिंगनेक है, ये करीब ब्रीड पर है। इससे नीचे आ जाए, ये ब्लू रिंगनेक है, इसमें भी ब्रीड की हुई है, मादी एक्स पर बैठी हुई है। यहाँ कॉकटेल में चिक्स दिए हुए हैं, यहाँ ऑस्ट्रेलियन ने चिक्स दिए हुए हैं।
क्रीम कॉकटेल, फिर ऊपर इनो और वी5 कॉकटेल, फिर यहाँ पर क्रीम कॉकटेल, नीचे क्रीम कॉकटेल, और यहाँ डिफरेंट कलर के लवबर्ड, इसमें लोटिनो है, फिशर है, ब्लू पर्सनाटा है और ब्लू फिशरी है। आगे आ जाएं। कॉकटेल, इनो कॉकटेल, ग्रीन कॉकटेल इन्होंने ब्रीड की हुई है। फिर नीचे आ जाए ऑस्ट्रेलियन है, इन्होंने ब्रीड की हुई है। फिर ऊपर आ जाए तो अल्बाइनो का पेयर है, अंदर गया हुआ है रेड आइस, और ये छाते कॉकटेल की फीमेल है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मुख्तलिफ म्यूटेशन में कलरफुल बर्ड्स? उम्मीद है आपको अच्छे लगे हुए होंगे। अगर अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।